किसान और बंदर मिलकर खेत में खूब मेहनत करके एक स्विमिंग पूल बनाते हैं। ये बंदर खूब मेहनत करता है और समुंदर से पानी लेकर आता है और इस तरफ किसान भी बहुत मेहनत करता है। धीरे धीरे स्विमिंग पूल बनकर तैयार हो जाता है। फिर एक दिन किसान स्विमिंग पूल में नहाने लगता है कि अचानक तूफान आ जाता है और पूरा स्विमिंग पूल और किसान को उड़ाकर ले जाता है, जिससे किसान मर जाता है और बंदर रोने लगता है। फिर भी आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया